तो ये लड़का खेल रहा था, तभी इसका गेंद इस गाड़ी के नीचे चला जाता है और ये लड़का इस गाड़ी के नीचे जाकर उस गेंद को निकालने लगता है। तभी ये लड़की इस गाड़ी का सीट बेल्ट को लगाकर जा ही रही। तभी इस कुत्ता का नजर उस लड़के पे पड़ जाता है जो कि वो लड़का गेंद को निकालने के लिए इस गाड़ी के नीचे जा रहा है। ये कुत्ता सिक्कड़ में से तोड़कर इस टायर को उठाकर उस गाड़ी के आगे लेकर चला जाता है। गाड़ी स्टार्ट कर जाने वाली ही थी, तब तक कि ये कुत्ता वहाँ पर टायर लेकर खड़ा रहा। तभी ये लड़की गुस्सा में आकर सीट बेल्ट को निकाल कर नीचे उतर जाती है और इस गाड़ी में से निकल कर उस कुत्ते को मारने लगती है। वो कुत्ता यहाँ से भाग जाता है। तभी वो लड़की अब वापस अपने गाड़ी में आती ही रहती है, तो ये लड़के को देख लेती है कि ये गाड़ी के नीचे घुस गया और ये कुत्ता इस लड़के को जान को बचा लेता है। तो एक लाइक सब्सक्राइब तो बनता है।